इवनिंग गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड दिस इज मी राम गौर। सो आज का ब्लॉग बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज हम करने जा रहे हैं रोड ट्रिप दिल्ली टू ऋषिकेश, जिसके पीछे हम रुकेंगे भी, हरिद्वार भी रुकेंगे में भी एंड हमारा पूरा ग्रुप जा रहा है। सो अभी आपको दिखाते हैं कौन कौन जा रहा है, सबसे मिलवाएंगे भी और सारी पैकिंग हो चुकी है। सो मैं दिखाता हूँ, एज यू कैन सी पैकिंग हो चुकी है हमारी और बंदे अभी रेडी हो रहे हैं। अभी हम यहाँ से ऋषिकेश जा रहे हैं तो पूरा संगम विहार में फिरा के भाई में आतिशबाजी कर दिया, मतलब इतनी परेशान हो गए लोग हमसे। तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। वी आर गोइंग, हम निकल रहे हैं यहाँ से घर से। गाइस अभी हम PVR हैं, कुछ हमारा सामान रह रहा है वो ले लेंगे और सामान से तो ऑलमोस्ट कई बंदे समझ गए होंगे क्या रह रहा है क्या है। बाकी चलो दिखाते हैं आगे क्या सीन आप लोगों को। अभी हम यहाँ पेट्रोल पंप आ चुके हैं और हमने अपनी पूरी गाड़ी, तीनों गाड़ी ये हमारी है, राम धनो जो भी प्यारी है ये सारी जा रही है हमारे साथ और सबका पेट्रोल बिल्कुल फुल करवा दिया है। तो मैं इंट्रोड्यूस करवाता हूँ आप लोगों को, आओ मीट माय बिग ब्रो मुकेश। मैं बता दूँ ये आशीष भाई, वो हमारे आकाश भाई, और उन भाई को तो आप जानते हो, फूड ब्लॉग में देखा हुआ, मेरा रियल ब्रदर बिग ब्रो एंड सोनू ब्रो। एंड यहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी जर्नी। अपने एक भाई का वेट कर रहे थे, इतने बड़े बोर्ड देख के भी वो लोग ये समझ नहीं पाए कि मेरठ इधर से जाना है, वो कहीं और चले गए। जैसे कि वो आ गए, कितनी देर बाद हमें यहाँ पे इंतज़ार कराने के बाद ये लोग ये भी पीछे से आ गए। ये वो बंदा है जो बोर्ड देख के भी अनदेखा कर गए। ऐसे तो नहीं होता है। अभी बज रहे हैं 4:20 और हम लोग घर के निकले हुए हैं लगभग 10:30-11 बजे के। हम दिल्ली से निकले हुए हैं और अभी भी लगभग 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर रह रहा है, बट वो भी हम कवर कर लेंगे। काफ़ी देर बाद हम लोग हरिद्वार रुके। हरिद्वार पे हमें कहीं स्टे करने की जगह नहीं मिली तो अब हम डायरेक्ट आ चुके हैं ऋषिकेश। ऋषिकेश में बहुत ज़्यादा परेशान हुए, देन अब हमें रूम मिल चुका है। सो बाकी बंदे वहाँ रेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा थक चुके हैं, इवन थक तो हम भी गए हैं बट मज़े लेना है पूरे के पूरे। तो अभी हम आ गए हैं सस्ते वाले बीच पे। टेकिंग रेस्ट हम लोग जा रहे हैं पटौती वाटरफॉल देखने या एंजॉय करने। राफ्टिंग चल रही है, हम भी राफ्टिंग करने कल आएंगे। हम निकले थे पटौती का वाटरफॉल ढूंढने, बता नहीं सकता कितना ऊपर आ चुके, सांस फूल रही है। तो पूरा ग्रुप चला था, अभी सिर्फ मैं और मेरा बिग ब्रो जो वहाँ और ऊपर जा चुका है, बाकी सारे के सारे वहाँ पीछे है, बहुत पीछे। फुद्दू काटा हमारा यहाँ पे वाटरफॉल है, वो वाली फीलिंग आ रही है, बेयर ग्रिल्स वाली डिस्कवरी। तो एक तो ये चप्पल पहना के लेके आ गए यहाँ पे, बोल रहे वाटरफॉल है वाटरफॉल है। भाई बोल रहा है वाटरफॉल का तो पता नहीं, पर माउंटेन क्लाइंबिंग जरूर हो रही है यहाँ पे, और बाकी 4 का तो आता पता ही नहीं। लगभग आधे किलोमीटर पीछे छूट गए वो, हम इतना ऊपर चढ़ चुके हैं। मैं पानी के अंदर चल रहा हूँ। वाटरफॉल को हम ढूंढते ढूंढते उधर चले गए थे, बट लिटरली ये वाला वाटरफॉल है जहाँ पे हम आना था।
और एज यू कैन सी बिहाइंड मी वो बहुत सही है अभी। आप लोग अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे हो क्योंकि आप लोग तो वीडियो में देख रहे हो, मैं रियल में देख रहा हूँ। ओह मेरी एक्साइटमेंट लेवल, ओ माय गॉड। द व्यू गाइस, अभी हम लोग वहाँ बिल्कुल नीचे थे। कहाँ गए, कहाँ थे हम लोग? नीचे थे वो उस जगह, और अब हम हैं यहाँ उससे भी ऊपर ऊंचे वाटरफॉल पे। माय गॉड, माय गुडनेस, ओ ये तो बहुत गहरा है। मतलब क्या बोलूँ, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। So after we get our own waterfall, नहीं यार अपना तो नहीं कह सकते, बट हमने अपना वाटरफॉल ढूंढा वही मजे मजे में। यू कैन सी कि हमने कितना एंजॉय किया, और आगे तो और भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और पीछे आपको दिखाता हूँ, हम बिल्कुल वहाँ से आ रहे हैं, बहुत पीछे से, और मेरे थोड़े से एप्स भी दिख रहे हैं शायद पीछे आसमान। ओह माय गॉड। सो आई होप you enjoyed today's video, and if you did so do like, share, comment and subscribe my YouTube channel। and इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप आपसे ये दिन बहुत अच्छा गया हो। पीस।